हाय मैम, आपका नाम? नीलम वाधवानी। आप अपने बारे में कुछ बताएँगे कि आप कहाँ से हैं? मैं यहीं अहमदाबाद से हूँ, अच्छा, बॉर्न इन अहमदाबाद। ओके, ओके और आप ये कब से करते हैं ये? मैं तकरीबन 2004 से कर रही हूँ ये। 2004 से? जी। ओके, ओके और क्यों कर रहे हैं आप? सबसे मेन चीज़ कि इसके पीछे का रीज़न क्या है? बुक देखी है। आपने ये कैसे चालू किया ये? कब से? इन 2004 तकरीबन 4-5 के बीच में ही एक पिजन मिला था मुझे। ओके, मैं और मेरी मदर वॉक पे निकले थे। हम उस पिजन को लेके गए हॉस्पिटल सेक्टर 30 में, हुँ, पर किसी ने उसको नहीं लिया। ओके, और लास्ट ये हुआ कि वो पिजन मेरे घर आया। अच्छा, उसको मैंने रखा। वायरल इन्फेक्शन फर्स्ट स्टेज था। इनमें एक बीमारी होती है ब्लैक पेरी नाम की, जिस पे मैं काम सेवा देती हूँ अपनी। ओके, हमारी रिसर्च वर्क नहीं है ये, सेवा के कार्य है पूरा। हुँ, और मैं उसकी सेवा देती हूँ, जो 3 स्टेज में होता है, फर्स्ट स्टेज, सेकंड स्टेज और थर्ड स्टेज। हुँ, तो वो फर्स्ट स्टेज का पेशेंट था। तो ओके, उसकी मेडिकल ट्रीटमेंट की और डॉक्टर के अंडर रख के उसको फिर उड़ाया भी। हुँ, और उसके बाद तो जो भी पिजन मिलता सब घर लेके आ जाते थे कि भाई ये भी नहीं उड़ पा रहा है। हुँ, और फिर ये हो गया कि घर पे पिजन ऐसे नहीं रख सकते, लीगली प्रॉब्लम होगा, तो ट्रस्ट रजिस्टर करवाया पापा ने। हुँ, हुँ, और उसके बाद पिजन रखना शुरू किया मैंने, पिजनों को ठीक करना, उड़ाना। वायरल इन्फेक्शन केसेस लेती थी मैं, और तब से अब तक लेती हूँ वायरल इन्फेक्शन। अच्छा। तो अभी आपके घर में कितने करीब-करीब पिजन्स हो गए? 10-12 है पेशेंट। अच्छा, बाकी ऐसे तो आते हैं, विंडो खुली रखती हूँ, जिसको आना है आओ, मोस्ट वेलकम। ओके। एनिमल्स आर वेलकम। મને લગભગ રોજના 10 થેલા ભરવા પડે. એવું છે એમ ને. હા એટલે એનું પ્લાનિંગ એ કરવાનું ને, વિધાઉટ પ્લાનિંગ કે રીતના ઉતરવાનું. तो ये सब करने में आपको क्या-क्या प्रॉब्लम, क्या-क्या दिक्कतें आती है? मतलब क्या-क्या फेस कर रहे हो आप? काफ़ी आई एम फेस श्योर करना कि पड़ता है। हाँ, बहुत कुछ है। सोसाइटी बाइकआउट है अच्छा, फ्रॉम, समझिए कि 2017 में पापा की डेथ हुई मेरे, हुँ, 2016 से बाइकआउट है। ओके, उसके बाद एक बार नीचे फंक्शन में गए थे, बुलाया था तो, हुँ, पर बहुत बेइज्जती की। हुँ। और उसके बाद तो पूरा पूरा ही बाइकआउट, पूरी सोसाइटी की ओर से। क्या-क्या रीज़न क्या है इसके पीछे बायकॉट करने का मतलब आपका? तो ये खराब काम हो रहा है हाँ, कि अगर आप वेजिटेबल लाते हैं वेस्टेज, तो हुँ, नीचे जो गिरती है वो साफ क्यों नहीं करते? हुँ, जबकि हम पे करते हैं सोसाइटी के एसोसिएशन को पैसे, हुँ, तो उसमें मेंटेनेंस सिक्योर वगैरह। मेंटेनेंस में वो आ ही गया सफाई का। हुँ, फिर अलग सफाई हम क्यों करेंगे? अच्छा, और रोज तो नहीं गिरेगा, हुँ, कभी-कभी गिरे। कभी कभी गिरेगा। और ज्यादा होता है तो मैं साफ कराती हूँ खुद ही जाके। हुँ, हुँ, पर भाई आपके घर में भी गंदा रहता है, पिजन्स आपके घर के अंदर है। अब हुँ, पिजन्स पे सेवा दे रही हूँ तो पिजन्स ही आएंगे। हुँ, अगर कोई मुझे बच्चा दे गया है, मुझे तो उसकी लैंग्वेज नहीं आती है, हुँ, तो उसको मैं ये समझाऊँ कि ये डॉग है, ये क्रो है, इससे बचना है। हुँ, तो वो पिजन्स के साथ ही बड़ा होता है, हुँ, और वही पिजन के साथ वो उड़ भी जाता है बड़ा होके। करेक्ट, करेक्ट। तो पिजन्स तो मुझे घर पे बुलाना ही है, हुँ, तो ही मैं उनको उड़ा पाऊंगी। ओके। अच्छा, ये जो पिजन्स आप घर पे रखते हो, उसकी वज़ह से आपको कोई दिक्कत नहीं होती? मतलब घर नो में नो, भी कोई किसी सब को भी कुछ भी नहीं हो सकता है उससे, अच्छा, पिजन से नहीं होगा। और जितने भी आप कौन-कौन से एनिमल्स, बर्ड्स को आप मतलब फ़ीड करते हैं? मेरा ऑल टाइम सबसे प्यारा है मोर, अच्छा, पीकॉक। पीकॉक, ओके।
क्योंकि उसने एक जीवन दिया मुझे। कैसे? जैसे हम लोग यहाँ 2007 में रहने आए थे, तब ये हो गया कि भाई नहीं रहना है इस दुनिया में, जाना है, सुसाइड कर लेना है। अच्छा। मम्मी पापा ये बात जान गए थे, तो वो ध्यान रखते थे कि ऐसे कोई स्टेप मत भरना। क्यों? और- लेकिन क्यों सुसाइड करना है? क्योंकि मेरे ब्रदर की शादी टूटी थी, जो अच्छा। साथ में रहते हैं, ओके। और सिंधी पंचायत घर आया था कि आपने किसी की बेटी की जिंदगी खराब की है करके। अच्छा। मेरी शादी नहीं होने देते थे वो लोग कहीं पर, कि आपकी बेटी की हम नहीं होने देंगे शादी। तो ये हो गया कि भाई अगर शादी नहीं होती है, कुछ है ही नहीं जीवन में। और उस वक्त याहू चैट रूम हुआ करता था, तो वहां पे मुझे किसी ने एक आर्टिकल भेजा। आर्टिकल था जॉन के बारे में, जो साउथ अफ्रीका के जंगल में रेस्टोरेंट चलाते हैं, ऊपर रेस्टोरेंट। अच्छा। आई डोंट नो यू हैव रीड और नॉट। नहीं। बेस्ट वर्क बाय हिम, जॉन, अच्छा। जो एक घूमने गया 32 साल की उम्र में जंगलों में, जहाँ उसने कुछ, जैसे आपको शौक है कि रिकॉर्डिंग करना है, वो रिकॉर्डिंग करके आया वहां से। उसने आके सबको बताया कि भाई मुझे ये वर्ड्स क्या बोल रहे हैं वो सुनना है, कि क्या बोलते हैं, बातें क्या कर रहे हैं। तो देखा उसने कि वो सब खाना मांग रहे हैं, कि हम भूखे हैं, कुछ खाना हो तो देके जाना। तो उसको ये दुख हो गया कि चारों तरफ खाना पड़ा है, वेस्टेज इतना, लेके जंगलों में जाना चाहिए। अब वहां की गवर्नमेंट ने उसको अलाउ नहीं किया कि आप नहीं ले जा सकते, जंगली जानवर है। उसने केस फाइल किया, तकरीबन 10 साल केस चला। 10 साल बाद वो जीता, और गवर्नमेंट की ओर से उसको 1 वीक खाली मिला था कि आपको सिक्योरिटी मिलेगी, उसके बाद आपको जाना है तो अपनी जान पे खेल के जाओ इनको खाना खिलाने। और 1 वीक में उसने पूरा वो इंतजाम किया कि मैं रोज इनको खाना खिला सकूं। चारों ओर से वेस्टेज, वेजिटेबल, ये वो सब कलेक्ट करना और उनके लिए खाना ले जाना। और उसमें एक नीचे लाइन थी कि भाई अगर कभी ये लगे कि इंसान आपके काम का नहीं है, तब जानवर को देखिए कि उसको आपकी जरूरत है। सामने देखा तो मोरों की आवाज आती थी, अब देखे तो भाई 24 डॉग है, एक मोर नीचे उतरा है तो उसपे 24 कुत्ते पूरे पीछे के भी तेरे को हम खा जाते हैं, तो नीचे आया कैसे। और ये हुआ कि भाई चलो इसको अपनी जरूरत है तो इसके लिए जीते हैं, और इनको खिलाना शुरू किया। उसके बाद एक एंजिल मिले वहां पे मुझे। उस एंजिल ने एक बात कही कि भाई आप ये जानवरों को भले खिलाना आते हैं अंदर खेतों में, पर ये खेत को बहुत नुकसान करते हैं। और अगर ध्यान से देखो तो वो खेत को कोई नुकसान नहीं करते, कोई भी जानवर। क्योंकि जब ये पृथ्वी हुई है तभी से जानवर है। तो गवर्नमेंट एक रूल के साथ आई कि जो जहां रहेगा वो जमीन उसकी रहेगी, अगर कांग्रेस का आप देखे तो। और जितने खेत आप लेंगे, कवर करेंगे, वो खेत आपका। तो वो खेतों में जितने एनिमल्स थे तो वो तो अंदर ही रहेंगे ना, पर इंसानों ने उसको निकाल दिया। तो 10% अगर उनका गिना तो वो अपने अधिकार का खाते हैं आके खेत में। तो उन्होंने ये कहा कि अगर ये खेत को नुकसान नहीं करते हैं तो मैं अपनी जमीन दे सकता हूँ, पर इसका रिसर्च करना पड़ेगा भाई खेतों में जानवर खाते क्या क्या है। तो उसके लिए सारे जानवर के साथ फ्रेंडशिप की, चाहे नील, चाहे सुअर, क्योंकि खेत में सब थे वहां पे। उसी में ये सब भी देखा कि भाई ये तो अपने अधिकार का खाते हैं, कहाँ से वो आपका खाने आते हैं। तो उसके बाद उस एंजल से कभी बात नहीं हुई, सबके साथ फ्रेंडशिप है। उस टाइम तो मंकी से लेके सब, मंकी, डॉग, सब, खरगोश भी थे, पैरट भी थे। अच्छा, वो सब कुछ था पहले? अभी पहले धीरे-धीरे सब- हाँ, जो खेत था तब। अभी वहाँ सोसाइटी बन गई है पूरी। तो ये जितने रहे हुए हैं वो अभी भी मिलते हैं।
आपकी अगर कभी तबीयत खराब होती है तो आप क्या करते हो? तो भी जाती हूँ। और कोई मतलब बारिश, जबरदस्त बारिश हो रही है तो भी जाना है, कितनी भी बरसात हो आप मुझे उस वक्त उसी जगह देखेंगे जहाँ जाती हूँ डेली। तो ये सब जो चीजें आप लेते हैं मतलब डॉग्स को फीड करने के लिए, एनिमल्स को कोई भी, तो वो सब आप कैसे सब लेते हैं, कहाँ से लेते हैं? कुछ डोनेशन होता है, कुछ परचेसिंग होता है। डोनेशन में वेजिटेबल्स होती है, फिर बिस्किट बाजार से लेनी पड़ती है क्योंकि तो बिस्किट दिन का घर कितना खर्चा होता होगा बिस्किट के लिए? में 1000 1000 बिस्किट का खाली, और वो पेट्रोल वेट्रोल बहुत। वो सब अलग है। अच्छा, तो आपकी अर्निंग्स क्या है, मतलब आप मतलब फिर कैसे सब कुछ करते हैं? अर्निंग तो ये समझिए कि डोनेशन जमा करना पड़ता है सबके पीछे भाग भाग के, कि कोई जितना देना चाहे दो, अच्छा, या उधार लेना पड़ता है, और बाद में जब कोई दे तो दे आती हूँ उसको। अच्छा। और प्राउडली के हर कोई कोऑपरेट रहता है इसमें, चाहे वेजिटेबल्स का हो, चाहे किराने की कोई भी दुकान हो, कोऑपरेट रहते हैं कि एनिमल्स का है। आप कहाँ से कलेक्ट करते हैं ये सब, अगर नाम बताना चाहे तो? वेजिटेबल्स लेती हूँ रविराज भैया के वहाँ से, फिर सीओरी में से किराना होता है, फिर कर्णावती दाबेली बॉम्बे वड़ा पाव वाले के वहाँ, ये जो रिलायंस पे है 4 रस्ते पे, वहाँ से ब्रेड मिलती है। फिर साउथ कैफे में से राइस और इडली का सब मिलता है इनके लिए। बाकी सब थोड़ा थोड़ा सब जगह से जहाँ से जो मिले उठा लेती हूँ। तो और आप क्या क्या बनाते हैं इन सब के लिए? इनके लिए होता है डेली एक कुकर भर के खीर होती है डॉग के लिए। डॉग के लिए? पीकॉक के लिए मिक्स वेजिटेबल पुलाव जो वो दिल से खाते हैं। फिर राइस होती है प्लेन चिड़िया के लिए, क्योंकि वो मसाले वाले नहीं पसंद करते, प्लेन राइस चाहिए उनके लिए। फिर लापसी होती है डेली, बॉइल्ड लापसी होती है जो गुड़ घी कुछ भी नहीं डालना है अंदर, वो डॉग के लिए होती है। और रोटी होती है बंदरों के लिए डेली की। तो आप ये सब भी चीजें ध्यान में रखते होंगे ना, जैसे कि कुछ एनिमल्स मतलब नमक वाला नहीं देना चाहिए? हाँ, रोटी प्लेन होती है, नमक वमक कुछ नहीं होता है। और जो मिक्स वेजिटेबल पुलाव बनाती हूँ उसमें भी नमक नाम का हल्दी होती है थोड़ी, क्योंकि उनको पीला कलर चाहिए तो खुश हो जाते हैं कि भाई ये सेव गाठिया जैसा कुछ आया हमारा। तो आप कम से कम कितने डॉग्स को फीड करते होंगे? डेली का 300। 300। और पिकॉक? पिकॉक मोस्टली 40-50 है। और बंदर, मंकी? मंकी भी होंगे 30-40 से 50 जितने। और बर्ड्स वगैरह जैसे नॉर्मल? नेवर काउंट। ये आप कब तक चालू रखेंगे? गॉड नोस, जब तक हेल्थ है। जब तक हेल्थ है। या तो आप अपने खाने का क्या करते हैं, मतलब बीच बीच में खा लेने का, बाकी रात को लास्ट में और पूरा राउंड पूरा करने के बाद। तो आप ये कितने बजे से शुरू करते हैं सुबह? मैं सोती सुबह 5 बजे हूँ, उठती हूँ सुबह तकरीबन 10, साढ़े 10 या 11 बजे के करीब। उठो और किचन शुरू है, पहले थोड़ा चाय वाय पियो अपना, फिर वेजिटेबल लेने भागना पड़ता है क्योंकि 12, साढ़े 12 बजे के बाद वो दे देते हैं कि भाई ले लो आप। वो लाके फिर मिक्स वेजिटेबल पुलाव से शुरू करो, खीर बनाओ, लापसी रखो, रोटियां बनाओ, उस बीच घर का भी काम करो पूरा, क्योंकि अब अकेली हूँ, मम्मी नहीं है, तो सब करते करते शाम के 5 बज जाते हैं। उसके बीच में भरना भी है और 5:30 बजे पीकॉक फीडिंग में भागती हूँ, कि फर्स्ट उनका होता है, 5:30 का टाइम है उनका, बंदर और पीकॉक का। और उसके बाद आके ये 2-3 घंटे में सब भर के 10 बजे के करीब से डॉग का फीडिंग लेके निकलती हूँ, जो पूरा तकरीबन सुबह 3:30-4 बजे होता है मेरा। 5 बज जाते हैं सोते सोते। लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। तो दोस्तों ये थी हमारे साथ आज नीलम वाधवानी जी, जो कि गांधीनगर में रहती है और पिछले 25 सालों से उनकी पूरी फैमिली इसी तरह से सबकी सेवा करती रही है। तो अगर आपको भी लगता है कि आप भी अगर कुछ डोनेशन करना चाहते हैं तो मैं सारी डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। आप प्लीज़ अपने हिसाब से जो भी कर सकते हैं, जहाँ से भी कर सकते हैं,
आप मदद कर सकते हैं।